साथियों आज हम बनाने वाले हैं एक शानदार स्पीकर बिना स्पाइडर हटाए। हमारे पास आया हुआ है इंजीनियर का स्पीकर, जो है एक कार का स्पीकर, जिसे हम आप बनाएंगे भी और आपको बजा के दिखाएंगे भी। जिसे भी ये फंस गया सी है। पूरी रिपेयरिंग देखने के लिए मेरे वीडियो के साथ बने रहें। हमको सिखा रिया है। अभी मजा आएगा ना भिड़ो।